ಏತೇನ ಪ್ರಕೃತಿ ಪುರುಷ ವಿವೇಕ ದರ್ಶನಾತ್ ಪುರುಷಸ್ಯ ಸ್ವರೂಪ ಅವಸ್ಥಾನ ಮುಕ್ತಿರಿತ್ಯಪಿ ಪರಾಸ್ತಂ. ನೈಯಾಯಿಕು ಆರ್ ಬೌದ್ಧ, ದೋ ಕಾ ಖಂಡನ ಹೋಗೇ ನಾ, ಪಹಲೆ ಬೌದ್ಧೋಂ ಕೆ ಮೋಕ್ಷ ಖಂಡನ ಕಿಯಾ, ಫಿರ್ ನೈಯಾಯಿಕ್ ಉಸ್ವೆ ಭಿ ಪ್ರಾಚೀನ್ ಆರ್ ನವ್ಯ ವಕ್ರಾನು ಮಾನ್ ಕರ್ನೆ ವಾಲೆ ಲೋಕ ಸಭಿಗ ಖಂಡನ ಕರ್ ದಿಯಾ ಗ್ಯಾ. ಮನೆ ಉನ್ ಖಂಡನ್ ಮೇ ದಿಯೇಗಿ ಯುಕ್ತಿಯೋಂ ಕೆ ದ್ವಾರ ಇನ್ಕಾ ಭಿ ಖಂಡನ ವಾಸ್ತವ ಮೇ ಹೋ ಗಯಾ, ಅಲಗ ಸಹ ಖಂಡನ ಕರೋ ಜರುತ್ ನೀ ಸಾಂಖ್ಯ ಯೋಗ ಕಾ ಭಿ. ಏತೇನ ಪ್ರಕೃತಿ ಪುರುಷ ವಿವೇಕ ದರ್ಶನ, ಪ್ರಕೃತಿ ಅವ್ರ ಪುರುಷ ಕ ವಿವೇಕ ದರ್ಶನ ಸೆ ಪುರುಷ ಸ್ವರೂಪ ಅವಸ್ಥಿತ ಹೋ ಜಾತಾ ಹೈ, ಯಹಿ ಮುಕ್ತಿ ಹೈ, ಯಹ ಆಪ್ಕ ಕಹನಾ ಭಿ ಪರಾಸ್ತಂ. ಯದ್ಯಪಿ ಏತೇನೈವ ಪರಾಸ್ತಂ ತಥಾಪಿ ಕುಚ್ ಔರ್ ವಿಶೇಷ ದೋಷ ಭಿ ಬತಾನಾ ಚಾಹೆಂಗೆ ಸಾಂಖ್ಯ ಮೇ, ಅತಿರಿಕ್ತ ದೋಷೋಂಕು ಗಿನಾ ರಹೇ ಇಸಿಲೀ. ಆತ್ಮನ ಸುಖರೂಪತ್ವಾದ್ ಬಂಧಸ್ಯಾನ್ಯಗತತ್ವತಃ ಉಪಚಾರಸ್ಯ ವಾಯೋಗಾತ್ ಸಂಬಂಧಸ್ಯಾನಿರೂಪಣಾತ್. ಆತ್ಮನ ಸುಖರೂಪತ್ವಾತ್ ಮುಂಚೆಯಾಗಿ ಕ್ಯಾ ಹೇ ಆತ್ಮಗ ಸುಖರೂಪ ನೀ ಮಾನತೆ ಸಾಂಖ್ಯ ಮೇ ನಿತ್ಯ ಹೇ ಲೇಕಿನ್ ಸುಖರೂಪ ನಹಿ ಆನಂದ ರೂಪ ನಹಿ. ಐಸೆ ಪುರುಷ ಸ್ವರೂಪಕ್ಕೆ ಅವಸ್ಥಿತ ಹೋಗರ್ ಕ್ಯಾ ಫಾಯ್ದಾ ಹೋಗ ಅನ್ಬೋ, ಜೋ ಆನಂದ ರೂಪ ನೀ ಉದಾಸೀನ ಹುಂಕೆ ಮತ್ತು ಉದಾಸೀನ ಸ್ವರೂಪ ಹೇ ವಹ ನಾ ಸುಖ ಹೇ ನಾ ದುಃಖ ಹೇ ನಾ ಆನಂದ ಹೇ ನಾ ಕುಚ್ ನೀ ಉದಾಸೀನ. ಐಸೆ ಸ್ವರೂಪಕ್ಕೆ ಪ್ರಾಪ್ತಿ ಕಿ ಇಚ್ಛಾ ಕೋಯ್ ಕರಿ ನೀ ಸಕ್ತಾ. ಅದು ಉದಾಸೀನ ಆತ್ಮಕ ಪುರುಷ ಸ್ವರೂಪ ಪ್ರಾಪ್ತಿ ಇರುವ ಮೋಕ್ಷ ಕಿಸಿ ಕೆ ತರ ಇಷ್ಟ ಹೀ ನೀ ಹೋ ಸಕ್ತಾ, ಜಪ್ತವ ಸುಖಾತ್ಮಕ ಆನಂದಾತ್ಮಕ ನಾ. ಅತೇವ ಪುರುಷ ಸ್ವರೂಪ ಅವಸ್ಥಾನ ತದಾದಷ್ಟ ಸ್ವರೂಪ ಅವಸ್ಥಾನ ಮುಕ್ತಿ ನಹೀ ಮಾನ ಜಾ ಸಕ್ತಿ. ಏಕ ದೂಸರ ಬಂಧಸ್ಯ ಅನ್ಯಗತತ್ವತ ಅವ್ರ ಬಂಧ್ ಕೋ ಆಪ್ ಕಾ ಮಾನತೆ ಹೋ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ, ಜಹಾ ಬಂಧ ಹೇ ವಹಿನ ಮುಕ್ತಿ ಹೋನಿ ಚಾಹಿಯೇ. ಬಂಧನ್ ಹೇ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ, ಮುಕ್ತಿ ಮಿಲ್ ರೀ ಹೇ ಪುರುಷ ಕೋ. ವೇದಿಕರಣ ಇಸ್ ಪ್ರಕಾರ ಸಂಬಂಧ ಸಂಭವ ನಹೀ ಹೇ, ಇಸ್ ಕಾರಣ ಸೇ ತರ ಮೋಕ್ಷ ಕಿ ವ್ಯವಸ್ಥಾ ಅನುಚಿತ ಹೇ. ಉಪಚಾರಸ್ಯ ವಾಯೋಗಾದ್ ಔಪಚಾರಿಕ ಮಾನ ಲೋ, ಮುಕ್ತಿ ಭಿ ವಾಸ್ತವ ಮೇ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ಹೀ ಹೇ ಪೂರ್ವ ಉನ್ ಕಹೆಗಾ ಸಾಂಖ್ಯ. ಬಂಧನ್ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ಹೇ ತೋ ಮುಕ್ತಿ ಭಿ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ಹೇ, ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ವಿದ್ಯಮಾನ ಮುಕ್ತಿ ಕೋ ಔಪಚಾರಿಕ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ದೇಂಗೇ ಪುರುಷ ಮೇ. ಜೈಸೆ ಪಹಲೆ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ವಿದ್ಯಮಾನ ಬಂಧನ್ ಕೋ ಹಮ್ ಪುರುಷ ಮೇ ಅಧ್ಯಾರೋಪ ಕಿಯೆ ಥೇ, ಉಸಿ ಪ್ರಕಾರ ಸೇ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ವಿದ್ಯಮಾನ ಮುಕ್ತಿ ಕೋ ಭಿ ಹಮ್ ಪುರುಷ ಮೇ ಹಮ್ ಲೇ ಲೇಂಗೇ, ಕ್ಯಾ ಆಪತ್ತಿ ಹೇ ಆಪ. ತಬ್ ಕಹತೆ ಅಯೋಗಾತ್ ಔಪಚಾರಿಕ ಯೋಗ ಭಿ ನಹೀ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ ಆಪ್, ಕ್ಯೋ ಆಪ್ಕೆ ಮತ ಮೇ ಪುರುಷ ಅವ್ರ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಸಂಬಂಧ ಖತಮ್ ಹೋನೆ ಕಾ ನಾಮ ಹೀ ವಿವೇಕ ಹೇ, ವಿವೇಕ ಖ್ಯಾತಿ. ಜಬ್ ಸಂಬಂಧಿ ನೀ ರಹ ಗಯಾ ಯಹಾ ಕ ಯಹಾ ಕೈಸೆ ಆಜಾಯೇಗಾ, ಅಧ್ಯಾರೋಪ ಕೈಸೆ ಹೋಜಾಯೇಗಾ. ಭೈ ಲಾಲಿಮಾ ಪುಷ್ಪ ಕಾ ಸ್ಫಟಿಕ ಮೇ ತಬ್ ಆಯೇಗಾ ನಾ, ಜಬ್ ಸ್ಫಟಿಕ ಅವ್ರ ಲಾಲಿಮಾ ಸಂಬತ್ ರಹೇಂಗೆ. ಅಸ್ಫಟಿಕ ಇದ್ದರೆ ಲಾಲಿಮಾ ಫೂಲ್ ಇದ್ದರೆ ಕಹಾ ಸೆ ರಂಗ ಆಜಾಯೇಗಾ, ಉಸ್ ದೂರ ಹೇ ತೋ ಅಲಗ ಹೋ ಗಯಾ. ಫಿರ್ ವಹಾ ಔಪಚಾರಿಕ ಸಂಬಂಧ ನೀ ಬನೆಗೆ ನಾ, ಉಪಚಾರದ ಏಕ ದೂಸರೆ ಕಾ ಧರ್ಮ ಏಕ ದೂಸರೆ ಮೇ ಜಾನಾ ಸಂಭವ ಹೀ ನಹೀ ಹೇ. ಅಮುಕ್ತಿ ಕಾಲ ಮೇ ಅಪನೆ ಕೇ ದೋನೋ ಅಲಗ ಹೋ ಗಯೆ, ವಿವೇಕ ಹೋ ಗಯಾ ಹೇ. ವಿವೇಕ ಹೋ ಗಯಾ ತೋ ಮುಕ್ತಿ ಕಾ ಯಹಾ ಸೆ ಔಪಚಾರಿಕ ವ್ಯವಹಾರ ಪುರುಷ ಮೇ ಕೈಸೆ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ ಹೋ, ಅಸಂಬದ್ಧತ್ವಾದೇವ ಅಯೋಗಾತ್. ಅಸಂಗ ಭಿ ಕಾ ಆಪನೆ, ಅಸಂಗ ಏನು ಪುರುಷ ಭಿ ಕಾ ಸಂಗಿ ನೀ ಹೋತಾ ಆಪನೆ. ಸಂಬಂಧಸ್ಯ ನಿರೂಪಣಾತ್ ಅವ್ರ ಕಿಸಿ ಪ್ರಕಾರ ಸಂಬಂಧ ಭಿ ಕರ್ನ ಕಹನಾ ಚಾಹೋ ತೋ ಆ ಸಂಬಂಧ ಕಾ ವಾಸ್ತವ ಮೇ ನಿರೂಪಣ ಭಿ ನಹಿ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ. ಸುಖ ಸಾಕ್ಷಾತ್ಕಾರ ಸೇವ ಪುರುಷಾರ್ಥತ್ವ ಉತ್ಪಾದನಾತ್ ಆತ್ಮನಶ್ಚ ಸುಖತ್ವ ಅನಭ್ಯುಪಗಮಾತ್ ನ ಪುರುಷ ಸ್ವರೂಪ ಮಾತ್ರ ಅವಸ್ಥಾನ ಪುರುಷಾರ್ಥ. ಅಭಿತಕ್ ಹಮನೆ ಸುಖ ಸಾಕ್ಷಾತ್ಕಾರ ಹೀ ಪುರುಷಾರ್ಥ ಹೇ ಯಹ ಬಾತ್ ಉತ್ಪಾದನ ಕರ್ ದಿಯಾ ಹೇ, ಕ್ಯೂಂಕಿ ಆತ್ಮ ಸುಖ ರೂಪ ಹೀ ಹೇ ಮಾನತೆ. ಔರ್ ಆಪ್ ಕೈಸೆ ಮಾನತೆ ಹೋ ಸುಖತ್ವ ಅನಭ್ಯುಗಮಾತ್, ಆಪ್ ಸುಖತ್ವ ಸುಖರೂಪತ ಆತ್ಮಕ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀ ಕರ್ತೆ ಹೇ. ಅತೇವ ತಾರಸ ಪುರುಷಕ್ಕೆ ಸ್ವರೂಪಕ್ಕೆ ಅವಸ್ಥಿತಿ ಪುರುಷಾರ್ಥ ಹೀ ನೈ ಹೋ ಸಕ್ತ ನ ಪುರುಷಾರ್ಥ. ಅಪಿ ಚ ಯಸ್ಯ ಬಂಧ ತಸ್ಯ ಮುಕ್ತಿ ದ್ವಿತೀಯ ಪಾದ. ಯಸ್ಯ ಬಂಧ ಜಿಸ್ಕೆ ಅಂದ್ರೆ ಬಂಧ ಮಾನತೆ ಹೋ ಉಸಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ಘನಿ ಚಾಹಿಯೇ. ನಚ ಪುರುಷಸ್ಯ ಬಂಧ ಅವ್ರ ಪುರುಷ ಮೇ ಆ ಬಂಧ ನೈ ಮಾನೆ ಹೋ ಪುರುಷಕ್ಕೆ ಮುಕ್ತಿ ಕೈಸೆ ಕಹ ರೇ ಆಪ್. ಬಂಧಸ್ಯ ಬುದ್ಧಿಗತತ್ವ ಅಂಗೀಕಾರಾತ್, ಕ್ಯೂಂಕಿ ಬಂಧ ಕೋ ಆಪನೆ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ಹೇ ಯೇ ಸ್ವೀಕಾರ ಕಿಯಾ ಹೇ. ತಬ್ ಓ ಕಹೆಗಾ ತೀಸರಾ ಪಾದ ನಚ ಉಪಚಾರಾತ್ ಬುದ್ಧಿಗತ್ವವೇ ಬಂಧ ಮೋಕ್ಷ ಪುರುಷ ವ್ಯಪದಿಶೇತೆ. ಬುದ್ಧಿಗತ್ ಬಂಧವ್ರ ಮೋಕ್ಷಕೋ ಹಮ್ ಪುರುಷ ಮೇ ವ್ಯಪದೇಶ ಕರ್ ದೇಂಗೆ ಔಪಚಾರಿಕ ಇದು. ನ ನಿಮಿತ್ತ ಭಾವಾದ ಉಪಚಾರ ಪತ್ತೆ ಹೇ, ಉಪಚಾರ ಕರ್ನೆ ಕೇಳಿಯೇ ಔಪಚಾರಿಕ ವ್ಯವಹಾರ ಕರ್ನೆ ಕೇಳಿಯೇ ಕೊನೆ ಕೊನೆ ನಿಮಿತ್ತ ಚಾಹಿಯೇ ನಾ, ನಿಮಿತ್ತ ಸಂಬಂಧ. ಜಬ್ ಪುಷ್ಪಕ್ಕೆ ಲಾಲಿಂಬ ಸ್ಫಟಿಕ ಮೇ ಆ ಗಯಾ
औपचारिक व्यवहार हो गया लोहित स्फटिक। तो ये व्यवहार के पीछे एक निमित्त है, क्या इन दोनों का साक्षात संयोग संबंध हो। तो यहाँ क्या निमित्त हो गया, बुद्धि और पुरुष के बीच में विशेष तौर पर मुक्ति अवस्था में क्या हो गए, इसलिए हो ही नहीं सकता। न च स्वस्वभाव निमित्त, स्वस्वभाव संबंध मान लो स्वामी कौन हो गया पुरुष, और उसका स्व है धन संपत्ति है बुद्धि आदि, स्वस्वभाव संबंध पुरुष और बुद्धि के बीच मान लेंगे, कभी भी नहीं हो सकता। सर्वथा उदासीन से स्वामी भावे दृष्टांत प्रसिद्ध है, जो सर्वथा सब प्रकार से पूर्णतया जो उदासीन है उसका किसी के साथ संबंध आप बोल ही नहीं सकते। ऐसे कोई दृष्टांत संसार में नहीं मिलेगा जो पूर्णतया उदासीन हो फिर भी कहीं ना कहीं संबंध हो, ऐसे कैसे हो सकता है। यदि सर्वथा उदासीन से स्वामी भावे दृष्टांत प्रसिद्ध है, न च बुद्धे स्वतोपी, और मान भी लीजिए किसी प्रकार से पुरुष में स्वामित्व उसका स्वबुद्धि है, अर्थात बुद्धि में स्वत्व पुरुष के स्वत्व, यह भी आप बोल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अनाधियता अनाधि अतिशय पुरुष है अनुपकारकत्वात्, क्योंकि पुरुष कैसा है किसी प्रकार से गुण दोष का उसमें आधान ही नहीं हो सकता। जब गुण दोष का आधान नहीं करेगा वो उसका स्वत्व कैसे हो सकता है। आप मेरा स्व कहेंगे किसी भी चीज को मेरा है, कहते ही वो वस्तु आपके अंदर गुण या दोष का आधान कर रहा है, यानी कि आ ही जाता है। आपने पुस्तक मेरा मान लिया, अब इस पर कुछ भी इधर उधर हो रहा है तो आपको दुख होगा, अब ठीक ठाक है तो आपको सुख मिलेगा कि मेरा है। माने इसने अपने आप में कुछ है या नहीं वो अलग बात, लेकिन हमारे को तो बिगाड़ ही दिया, हमारे गुण दोष तो पैदा कर दिया ना मेरा कहने से। अब जैसे मेरा आश्रम आपने पकड़ रखे हैं, अब अंदर कोई फूल तोड़ ले दूर क्या कर दिया तुमने, कौन है क्यों आए पूछेंगे कि मेरा है ना, संबंध कर लिया आपने, अब गुण दोष आएगा इसका। ये बढ़िया है तो गुण ही गुण है, कहीं बिगड़ा तो दोष ही दोष है। ये संबंध स्वीकार करने का मतलब यही होता है, उस संबंधित वस्तु से हमारे अंदर ही उल्टा गुण दोष आता है, हम उस गुण दोष को स्वीकार कर रहे हैं, अर्थात मेरे अंदर गुण और दोष आधान आधेयता है। इन पुरुष क्या आपके पुरुष में गुण दोष की आधेयता है कि बुद्धि ने कुछ वह गुण दोष को डालेगा क्या, तो फिर बुद्धि उसका स्व कैसे हो सकता है। अतः पुरुष का स्वत्व बुद्धि में नहीं हो सकता, कि पुरुष अत्यंत उदासीन होने के नाते उसके बुद्धि के माध्यम से गुण या दोष का संबंध होता ही नहीं है। गुणाधान नहीं हुआ दोषाधान नहीं हुआ ऐसे वो आधे है ही नहीं, इसलिए आधान नहीं होता है, तो ऐसे बुद्धि को उस पुरुष का स्वत्व कैसे कह सकते हो। ये कह रहे हैं कि अनाधि अतिशय पुरुष कैसा है, अनाधि में भी अतिशय अनाधेय हो तो आत्यंतिक अनाधेयता पुरुष माना है आपने, ऐसे स्थिति में उसका स्व कोई कैसे हो सकता है। पुरुष अनुपकारकत्वात् माने किसी प्रकार को उपकार न होने से उसे स्वत्व भी नहीं आएगा। न च दृष्टि दृश्य और योग्यता लक्षण संबंध, दृष्टा और दृश्य का परस्पर योग्यता रूप एक संबंध मान लूंगा कहते वो भी नहीं हो सकता। मुक्त वी प्रसंगात मुक्ति भी दृष्टि दृश्य भाव बना रह जाएगा, फिर मोक्ष नाम की चीज खत्म हो गया। तस्या तदापि अनपाया, क्योंकि प्रकृति मोक्ष काल में भी नष्ट नहीं हुई आपके मत में। हमारे मत में क्या है, माया तो खत्म हो जाती है, माया रहती नहीं है, पहले भी थी नहीं वास्तव में प्रतीत हो रही थी, और इसकी मिथ्या दृश्य होने के बाद प्रतीत होना भी बंद हो जाता है। यानी आप क्या प्रकृति तो प्रतीत क्या बल्कि बनी हुई है, निरंतर बनी हुई रहती है नित्य, इसे दृश्य दृश्य भाव बना रह जाएगा। फिर इतना ही नहीं, तस्या तथापि मैंने मुक्ति अवस्थायाम अपनी अनपायात्मने अविनाशित्वात्, न च पुरुष भेद ने प्रकृतिगत योग्यताया अपाय अनपाय, ऐसा करते पुरुष भेद से प्रकृतिगत योग्यता को लेकर के अपाय अनपाय स्वीकार करता हूं मैं। सकल पुरुषों के प्रति कभी प्रकृति खत्म नहीं होती, किसी पुरुष के प्रति फल दे भोग देना बंद कर दिया उसने, उसके लिए अपाय हो गया, जिसके लिए भोग दे रही है उसके लिए अनपाय हो गया, ऐसा मान लो। अगर ये भी नहीं हो सकता, अनाधि अतिशयतया पुरुषम प्रति प्रकृति विशेष अभावे तद्यवस्था अनुपपत्ते है, क्योंकि आपके पुरुष अनाधि अतिशय होने के नाते अतिशय अनाधियता वाला होने के कारण से उसमें किसी के प्रति वह आधान कर रहा है किसी को आधान नहीं कर रहा है, यह आप बोल नहीं सकते हो। प्रकृति विशेष अभावे
प्रकृति में विशेष अंतर किसी के प्रति भी नहीं रह गया। से तद व्यवस्था मैंने अपाय अनपाय व्यवस्था अनुपपत्ते है। अब निचोड़ देते तस्मात अनितिशय आनंद स्वभावस्य आत्मनो अविद्या तिरोधानम एव बंधः विद्या निमित्तस तद अस्तमयो मोक्ष इति सिद्धाम। तस्मात इसलिए क्या है अनितिशय आनंद स्वभावस्य आत्मनो, अनितिशय आनंद स्वभाव वाला आत्मा है, निरतिशय आनंद, निरतिशय आनंद, सातिशय आनंद को अनतिशय कहो, निरतिशय आनंद को अनतिशय एक कह दिया, मैंने तारतम्यता से रहित कहने का भी आनंद में तारतम्यता ना, वो तारतम्य से रहित को ये कह रहे हैं अनतिशय आनंद स्वभाव है, निरतिशय आनंद स्वभाव है, तारतम्य रहित आनंद स्वभाव है। ऐसे आत्मा का अविद्या के द्वारा तिरोधान होना बंधन है और अविद्या का नष्ट होकर के उसका आविर्भाव होना ही मोक्ष है। विद्या निमित्त तद अस्तम, तद मैंने अविद्या का अस्तमय हो जाने का नाम मोक्ष है इति सिद्धांत सिद्ध हो गया। तब पूछेगा हमारे मत में सबके मत में गड़बड़, तुम्हारे मत में अविद्या कहाँ से आ गई, अविद्या कहाँ है, किसके पास रहती है वो, कैसे आती है वो, कैसे चली जाती है वो, कैसे ढकती है वो, कैसे मिटती है वो, पूछेगा आप दुनिया प्रश्न डालेगा बताओ। टीका इदानीं सांख्य सम्मत मोक्षम निराचष्टे, अब सांख्य सम्मत मोक्ष निराकरण कर रहे हैं, तेन इति महदादि विकृत्यंत आकार परिणामिनी त्रिगुणात्मिका जड़ा प्रकृति प्रधान अपर पर्याय। उनके पदार्थों को पहले बता रहे सांख्य क्या मानते हैं, चार चीज मानते हैं ना सांख्य, एक होता है न प्रकृति न विकृति रूपा पुरुष, और दूसरा केवला प्रकृति मूल प्रकृति को, तीसरा केवला विकृति नीचे पृथ्वी आदि उनका कार्य, बीच में महद आदि है जो प्रकृति विकृति उभय रूपा चार कोटि में बांटते हो अपने 24 तत्वों को, उसको यहाँ सुना रहे हैं। देखो पहला प्रकृति को बता रहे हैं जो महद आदि विकृत्यंताकार परिणामिनी, महद आदि विकृति पर्यंत जो है आकार परिणाम को प्राप्त करने वाली त्रिगुणात्मिका और जड़ा प्रकृति है, जिसको दूसरे नाम से वे लोग प्रधान भी कहते हैं। सा ही प्रकृति रेव न पुनर्महदादि सप्तकवत प्रकृति विकृत्यात्मिका, और वो प्रकृति सदा प्रकृति रहती है, वह कभी विकृति नहीं होती है, अतएव उसको कहते क्या, और बाकी होने महदादि साथ वे प्रकृति विकृत्यात्मिका। नापि पृथ्वी षोडशवत विकृति एक रूपिणी, और पृथ्वी षोडश कैसे हैं विकृति एक रूपिणी, वैसे भी ये नहीं होती है, न प्रकृति विकृति रूपा है न विकृति रूपा है, किंतु केवल प्रकृति रूपा का नाम मूल प्रकृति या प्रधान कहते हैं। इस संकेत अन्य का भी कर दिया ना, मादे शब्द कैसे हैं प्रकृति विकृति दोनों है, मूल प्रकृति विकृति है मद, और वही मद अहंकार का प्रकृति है। उत्तरोत्तर ऐसे ये सात आइटम ऐसे हैं जो प्रकृति विकृत दोनों ही होते हैं, इससे नीचे वाले जितने भी 16 भूत पृथ्वी तक स्थूल भूत तक सब कैसा केवल विकृति होते हैं। और पुरुष कैसा है, पुरुषस्तु असंगो अनाधि अतिशय परम उदासीनश्चिच्छक्ति ही, पुरुष उनके मत में असंग है और उसे गुण दोष आदि का आधान बिल्कुल होता नहीं, अनाधि शक्ति वाला है वो, अनाधि अतिशय और परम उदासीन चैतन्य शक्ति चिच्छक्ति, ये उनके मत के पुरुष है। ईश्वर कृष्ण की कारिकाओं में ये पदार्थों की गिनती किया हुआ है। तयोर विवेक ग्रहणात् संसार, तयोर विवेक ग्रहणात् संसार, ऐसे उस प्रकृति और पुरुष के विवेक का ग्रहण करना ही संसार है। विवेक दर्शनात् तो अविवेक ख्याति निवृत्तौ उदासीन रूप अवस्थान मोक्ष इति यत् सांख्ये समाख्यायते, और विवेक दर्शन से अविवेक ख्याति के निवृत्त होने पर उदासीन रूप से अवस्थित होना ही मोक्ष है, ऐसे जो सांख्यों ने कथन किया है। तदपि एतेन दुःख निवृत्ति मात्र लक्षण मोक्ष प्रतिक्षेपेण, इतने में पूर्ण कारण क्या कहा था, दुःख ध्वंस ही मोक्ष है, उसके खंडन के माध्यम से दुःख निवृत्ति मात्र लक्षण मोक्ष का प्रतिक्षेपन में उनका निराकरण खंडन के द्वारा प्रतिक्षिप्तम इनका भी खंडित हो गया ऐसे मंतव्य। तत्रापि आनंद अनवाप्ते है समानत्वात्, एक हेतु पूर्वोत्तर सभी सिद्धांतों के खिलाफ जो हमने दिया, एक हेतु सर्वत्र समान है, क्या है,
वो आनंद रूप है आत्मा, परप्रेमास्पद है आत्मा। ये जो हेतु हमारा है वही हेतु यहाँ भी खंडन करने के लिए पर्याप्त है। ये तो सिर्फ अन्यानी अभी दूसरा नहीं, फिर भी इस सांख्य दर्शन में और भी कुछ अधिक हम दोष दिखा सकते हैं। श्लोक की नाती उनको श्लोक के द्वारा संग्रह कर रहे हैं आत्मनीति। आद्य पाद विवरण आद्य पाद विवरण कर रहे हैं सुखेति, द्वितीय पाद विवरण होती अपिचय इत्यादि ना यसे बंधा तसे भक्ति इत्यादि। अनादि अतिशय उदासीन एक रस स्वच्छ पुरुष, आत्मा पुरुष कैसा आत्मा कैसा है वो अनादि अतिशय है, उदासीन है, एक रस है, घन है, चित घन है, स्वच्छ। न चित्त से सुख दुख उपभोग लक्षण संसार, उसको सुख दुख उपभोग रूपा संसार उसको प्राप्त ही नहीं हो सकता। तत्प्रयोजक पुण्य पुण्य आवेश वह न संभवती, ऐसे तत्प्रयोजक पुण्य अपुण्य का भी आवेश भी नहीं हो सकता। भूतावेश न्याय से उस पर आप पुरुष भी इसको नहीं मान सकते। भोक्तृत्व है क्योंकि यदि भोक्तृत्व मान लोगे कर्तृत्व से तद मार्ग से अशक्य वारणत्वात्, कि कर्तृत्व भी उसके साथ साथ अवश्य ही जुड़ जाएगा। कर्तृत्व च परिणामितया तद व्याप्त जाड्यस्यापि अवर्जनीतया, और कर्तृत्व जो आ गया वह परिणामी होने के नाते उसका व्याप्त जो जाड्यता भी उसमें आ जाएगा, चित्तचक्तित्व खत्म हो जाएगा। चित्तचक्ति व्याघात है ना, जगत एव घोर अंधकार कुपरिपत स्यात्, चित्तचक्ति का व्याघात होकर के इस जगत घोर अंधकार को प्राप्त हो जाएगा। इसे पुरुष में आपके द्वारा भोक्तृत्व जो मानना वह भी गलत है। तस्मात् यायम बुद्धि सत्व रजस्तमो मयी, इसलिए आपको बंध मोक्ष कहाँ मानना पड़ेगा, वह जो सत्व रज जो है तमात्मिका त्रिगुणमयी जो बुद्धि है तत्रैव बंध इति वक्तव्य, हम वही बंधन आपको मानना होगा। तथा च बंध मोक्ष और वैधिकरणीयम इत्यर्थ, तब तो बंध और मोक्ष में वैधिकरणता हो जाएगा। बंधन में है था बुद्धि में और मोक्ष मिला पुरुष को। शादे और पक्ष कहता है अरे हाँ हाँ आप इतनी बड़ी कहानी हमारे बारे में बोल रहे हो, ठीक है लेकिन हम ऐसे नहीं मानते जैसा आप कह रहे। जब क्या मानते हो जी, सुनो मोक्षो भी बंधवत बुद्धिगत है वह, हमने नहीं कहा मोक्ष जो पुरुष में है और बंधन बुद्धि में, हम कहते बुद्धि में ही बंधन है बुद्धि में ही मोक्ष भी है। फिर पुरुष मुक्त हो गया क्यों बोलते हो, औपचारिक है नहीं अपूर्व कश्चित अतिशय मोक्षा के पुरुष आधीयते। सांख्यकार कह रहे इसलिए कि हमने इस पुरुष में मोक्ष नाम का कोई धर्म का आधान थोड़ा किया है, तो अनाधेय है और कोई धर्म आधान तो नहीं। मुक्तत्व बंधत्व कोई भी धर्म को हम आत्मा में नहीं डाल रहे हैं क्योंकि वह आत्मा ऐसा चीज है जिसे कोई धर्म का आप अध्यारोपण भी नहीं कर सकते उनके मत के अनुसार। इसे कहते हैं कश्चित अतिशय, कोई अतिशय अपूर्व जो पहले नहीं था अब हमने उसे डाल दिया, इस प्रकार का कोई चीज पुरुष में न आधीयते, हम आधान नहीं कर रहे हैं। विद्यमान वा कश्चित दाकरो निवर्त्यते, और न तो हम विद्यमान कोई धर्म को निवृत्त भी नहीं कर रहे हैं, अविद्यमान को हम डाल नहीं रहे हैं, विद्यमान को हम निवृत्त भी नहीं कर रहे हैं। क्यों क्यों नहीं कर रहे हो भाई, असंगत्वात्, क्योंकि हमारे मत में आत्मा असंग है, असंगोयम पुरुषः। कथम तरी चेतन बंध मोक्ष प्रसिद्धि, फिर चेतन में बंध मोक्ष प्रसिद्धि कैसी हो गई, बुद्धिगत और तत्र उपचारात्। जवाब देता है बुद्धिगत होने पर भी उस आत्मा में औपचारिक प्रयोग हो गया है, जैसे दृष्टांत स्फटिक वर्ण इव आरुणिम्न प्रसून वर्तिन, प्रसून मने अभी खिलावा पुष्प, प्रसून मने पुष्प, उस पुष्पवर्ती जो अरुणिमा आप स्फटिक में जैसे मानते हो उसी प्रकार से योद्रिगत से यहाँ देखो ग आगे पीछे हो गया है, योग धृत हो गया, योद्री ग आगे आ जाना चाहिए, आप क्या ठीक है इस पुस्तक में गलत है, इसमें गलत है। योद्रिगत से विजय से राजनी, योद्धा मने कौन, सैनिक, सैनिक लोग लड़ते हैं जीतते हैं जय जयकार होता है राजा का, विजय हुआ सैनिक में लेकिन उसका व्यवहार हो गया औपचारिक राजा में, उसी प्रकार यहाँ भी समझ लो। दो दृष्टांत दिया, उक्तम ही उन्होंने अपनी कारिका 63वें में कहा है रूपै सप्तभिरेवतु बदनात्यात्मानमात्मना प्रकृति सैव च पुरुषार्थं प्रति विमोच्यत्येक रूपेण। सप्तभिर्रूपै, ये महदादि सप्त मुख्य, इन्हीं के द्वारा वास्तव में क्या कर रहा है,
बदनाति आत्मान आत्मना प्रकृति, प्रकृति अपने स्वभाव से इस आत्मा को बंधन का अनुभव कराती रहती है। सैवतु, और वही बुद्धि जो क्या कर प्रकृति पुरुषार्थम प्रति, पुरुषार्थ करने वाले जीवों के प्रति विमोचेति, एक रूपेण अपने प्रकृति से उसको मुक्त कर देती है, एक रूप धारण करके, एक स्वरूप को धारण करने से। तथा पतंजलि नापि, इसी प्रकार से एक सूत्र पतंजलि का योग सूत्र उसके भाष्य दे रहे हैं यहाँ, एवं बंध मोक्ष बुद्धि कृतो बुद्ध वे वर्तमानो पुरुषे व्यपदिशेते सही तत्फलस्य भोक्ता। बंध और मोक्ष बुद्धि का कृत होने के बावजूद भी बुद्धि में रहते हुए भी उसको हम पुरुष व्यवहार कर लेते हैं। क्यों व्यवहार करते हैं? क्योंकि सही यहाँ के गड़बड़ सही वो पुरुष कैसा है? तत्फलस्य, बुद्धि में जो कुछ भी हो रहा है उसका फल का भोक्ता है, मतलब कर कोई रहा है भोक्ता पुरुष बन रहा है। ये सांख्यों की विचित्रता है। यदि तत्र न च उपचारादिति न च प्रयोगुल्पितो एव बंध मोक्ष पुरुष उपदिशेते, क्यों? निमित्ताभावात्। न च उपचारादिति यानी है न च उपचारादिति, एतेन तृतीय पादो विवृत, तृतीय पाद विवृत हो गया। असाधारण संबंध निमित्तीकृत्य ही उपचार प्रवर्तते, असाधारण संबंध को निमित्त करके ही औपचारिक व्यवहार होता है कहीं भी होता है तो। यथा क्रौर्य शौर्य गुण गण शालिनी बलवर्मणि सिंह शब्द, क्रौर्य शौर्य गुण गण समूह जिसमें विद्यमान है ऐसे बलवर्मा नाम का कोई लड़का, उस लड़के को सिंह शब्द का व्यवहार हो गया। असान धर्म संबंध है ना, क्रूरत्व शूरत्व आदि। न चात्यंत विलक्षण योर चैतयोरस्ति तार्श गुण योग, अत्यंत विलक्षण कौन है? ये तो प्रकृति पुरुष यो अत्यंत विलक्षण, एक जड़ एक चेतन है, एक परिणामी एक अपरिणामी है, एक ससंग है या असंग है, ऐसे का परस्पर किसी प्रकार का संबंध आप नहीं मान सकते। तार्श गुण योग इत्यादि मित्येतेन तुरीय उच्चरणों विवृत। धन ध्यान आदि ना ही उपकुर्वता वसुधापति प्रवृत्ति नाम स्वामित्व दृष्टा, धन दान आदि के द्वारा उपकार जब होता है एक दूसरे के प्रति तब एक स्वामी हो जाता है, जो देने लेने वाला है धन आदि वो उपकार्य उसका स्व हो जाता है। स्व स्वामी भाव संबंध वही होता है जब एक दूसरे में कोई लेन देन हो, कुछ इस प्रकार गुण और दोष का आदान आदि होता हो तभी होता है। दृष्टम युद्धादि ना उपकुर्वतांच भृत्यादि नाम सुत्वाम, अतः युद्धादि के उपकार करता हुआ नौकरों में देखा गया, सैनिकों में राजा का उपकार कर रहे हैं, इसे राजा उनको तनख्वाह दे रहे हैं, सारी सुविधा दे रहा है, नहीं तो क्यों देगा राजा? वो सैनिक को निकाल देगा तो गड़बड़ करेगा। तो इस प्रकार एक दूसरे के प्रति उपकार उपकार भाव वहाँ है, एक दे रहा है दूसरा ले रहा है, तो देने वाला स्वामी हो जाता है, लेने वाला स्व हो जाता है उसका। लेकिन यहाँ ऐसे पुरुष यदि बुद्धि दे रही है हा? तो फिर उल्टा स्व हो जाएगा पुरुष, पुरुष ले रहा है भोग और बुद्धि देने वाली वो हो जाएगी स्वामी, उल्टा पड़ेगा। और यदि नहीं पुरुष प्रेरणा दे रहा है बुद्धि को, इसे देने वाला पुरुष हो गया, अजय पुरुष स्वामी, और प्रेरणा ले रही है और संसार का खेल खेल रही है कौन? प्रकृति, वो हो जाएगी इसलिए स्व, ऐसे व्याख्या करेंगे वो, तभी जाके बनती है। कहते लेकिन यह भी संभव नहीं है तुम्हारे मत में, क्योंकि न चाहिए द्वयम, और दोनों ही प्रकार का व्यवहार यहाँ नहीं हो सकता। इत्याह न च स्वस्वामी इत्यादि ना नानु चिच्छक्ते है पुरुषस्य दृष्टि योग्यता अस्ति जड़ बुद्धिर दृश्य योग्यता अतो योग्यता लक्षण ये वन यो संबंध अस्तु। ये तो कहता पूर्व पक्षी, कहते पुरुष में चिच्छक्ति होने के नाते दृष्टित्व योग्यता है, प्रकाशन करते रहे हर चीज का, और बुद्धि जड़ होने के नाते जो जड़ा बुद्धि है दृश्य बनने की योग्यता उसके अंदर है। इसे दोनों की योग्यता रूपा एक संबंध दोनों के बीच मान लेंगे, योग्यता लक्षण एव अनयो संबंधो अस्ति अलमित्र ही, इसे अन्य संबंध कल्पना कर कोई जरूरत नहीं है। कदि युक्तं चेतत इतरता उभयोर व्यर्थ प्रसंगात, और यह उचित भी आपको कहना ही होगा, नहीं तो दोनों के दोनों को मानना ही व्यर्थ हो जाएगा। इति तत्र न च दृष्टि दृश्योरिति एषा योग्यता मुक्तोप्यस्ति इति निर्मोक्षेव स्यात्, यानी एतादृशी योग्यता प्रकाशकत्व चैतन्य पुरुष में, प्रकाशत्व जड़ भूता प्रकृति में, मुक्ति काल में भी बना रहता है। तो दृश्य दृग दृश्य संबंध मुक्ति काल में भी रह गया फिर तो,
क्योंकि आपके यहाँ प्रकृति नष्ट नहीं होती, वो बनी रहती है नित्य। वो बनी है तो दृश्य बना हुआ है, उसे दृश्य योग्यता भी रहेगी। और जो पुरुष बना हुआ है ये भी नित्य है, इसे दृष्टि योग्यता इसे भी नित्य बना हुआ है। कि दृष्टि योग्यता पुरुष के नित्य है और दृश्य योग्यता प्रकृति में नित्य है, इसे दोनों का संबंध भी नित्य होकर फिर मोक्ष होगा ही नहीं। आपका एक दृष्टि दृष्टि संबंध का नष्ट होना मोक्ष है, ये नष्ट हो ही नहीं सकता कि दोनों बने रहेंगे हमेशा ही। ये कहते हैं मुक्तोपि अस्ति इति अनिर्मोक्ष एव स्यात्। अतः संसार अवस्था में एव योग्यता न मुक्तो इति ब्रूयात्। इसे उसको कहना पड़ेगा भाई संसार अवस्था में ही ये योग्यता है, मुक्ति अवस्था में न पुरुष में दृग योग्यता रहेगी न प्रकृति में दृश्य योग्यता रहेगी, दोनों खत्म। कहते कैसी व्यवस्था तुम दोगे भाई, तथा तस्याति स्वरूपातिरेकिणी न योग्यता नाम अस्ति। वास्तव में वो योग्यता पुरुष से भिन्न नहीं क्या? हम पूछेंगे ना उसे भाई योग्यता अभी है और कभी नहीं है का मतलब कि उसे भिन्न वस्तु है। जो भिन्न वस्तु होगा तो वही ना कभी रहेगा कभी नहीं रहेगा। जो स्वरूपभूत वस्तु होगा तो वो तो सदातन है, नित्य हो जाएगा। फिर इसे से पूछा जाए ये दीर्घ योग्यता या दृश्य योग्यता प्रकृति पुरुष से भिन्न है या उसका स्वरूप है? भिन्न है तो फिर आगंतुक मानना पड़ेगा, फिर कहाँ से आया कि इन दोनों के लिए कोई तीसरी चीज को मानते हो जहाँ से आवे इन दिनों में, कहीं से आया हुआ नहीं है, मैंने स्वरूप मानना पड़ेगा। यदि स्वरूप है उनका नाश नहीं हो सकता, क्यों? प्रकृति का स्वरूप अविनाशी है, पुरुष भी आपका अविनाशी स्वरूप है। अच्छा दृष्टि योग्यता और दृश्य योग्यता भी उसका अविनाशी रूप ही हो गया। वे कहते हैं कि भाई देखो स्वरूपातिरेकिणी न योग्यता नाम अस्ति इति भाव। यदि मुक्तो सत्याम अयोग्या एव प्रकृति तर्हि एकत्वात् तस्य न किंचिदपि तत्र योग्यता इति एकमुक्तो सर्वमुक्ति स्यात्। यदि मुक्त अवस्था में कहोगे मुक्तो सत्यामपि प्रकृति का रहने पर भी उसमें योग्यता नहीं रहेगी, प्रकृति में फर्क कर दूंगा, पुरुष वैसा रहने दो कोई दिक्कत नहीं, दीर्घ योग्य उसमें बना रहे, पुरुष का स्वरूप दीर्घ योग्यता चैतन्य है, वो प्रकाशन करने की सामर्थ्य भले उसके अंदर है लेकिन यहाँ नहीं है, इसे दृश्य योग्यता खत्म हो गई। प्रकृति में दृश्य योग्यता बंधन काल में रहती है और प्रकृति में मुक्ति काल में दृश्य योग्यता नष्ट हो जाएगी। ऐसे मान लो अयोग्या एव प्रकृति ही तर्री तब हो गए भाई तुम्हारा मत में सर्वमोक्ष हो जाएगा, एक मुक्त हो जाएगा तो सब मुक्त, क्यों? प्रकृति तुम्हारा तो एक है ना, यानी कि मुक्त प्रकृति प्रत्येक पुरुष के लिए अलग अलग प्रकृति है क्या? आप पुरुष अनंत कहते हो लेकिन प्रकृति अनंत नहीं कहा, एक और एक प्रकृति यदि दृश्य अयोग्य हो गई तो सकल पुरुष मुक्त हो जाएंगे। एक पुरुष ने पुरुषार्थ किया और बुद्धिगत या दृश्य की अयोग्यता स्थापित कर दी पुरुषार्थ से, उतने से ही सब के सब मुक्त हो जाएंगे। यह आपत्ति है यदि एकत्व तस्य न किंचित पितृ योग्यता और कोई योग्यता आप नहीं मानोगे फिर तो एक मुक्त सर्वमुक्ति स्यात्। अतः एकापि प्रकृति भुक्तम प्रत्येव अयोग्य नेत्रम प्रति। अब लेंगे योग सूत्रकार, योग सूत्रकार कहते भले प्रकृति एक है लेकिन अलग अलग पुरुषों के साथ अलग अलग खेल खेलती है। जैसे दृष्टांत है ना वेदांत में भी मानते हैं ना भाई पंचदशिकार में बहुत सुंदर दृष्टांत दिया हुआ है, सब जगह आया हुआ दृष्टांत। एक औरत है, एक आदमी है, कोई उसको बाप कह रहा है, कोई चाचा, कोई ताऊ, कोई मामा, कोई भाई, कोई भांजा, कोई भतीजा, कोई कुछ, एक है ना वो। अलग अलग के साथ अलग अलग संबंध एक होने के बावजूद भी से प्रकृति एक होने अलग अलग पुरुष अलग अलग संबंध रखती है वो। तो किसी पुरुष ने विशेष पुरुषार्थ कर दिया उसके उसको भोग देना बंद कर देगी, इन बाकी से तो पीछे रहेगी, क्या दिक्कत है आपको इसमें? एक को इसका स्वभाव ऐसा है यथा लौकिक दृष्टांत आप देखते हैं वैसे वहाँ भी संबंध विशेष हो जाएंगे सबके साथ अलग अलग अलग। नेत्रम प्रति एकापि प्रकृति मुक्तम प्रति अयोग्या, मुक्ति के प्रति ही अयोग्य हो जाती है और नेत्रम प्रति इतर प्रति नहीं होती। तथा उक्तम कृतार्थम प्रति नष्टम अप्यनष्टम तदन्य साधारणत्वादिति योग सूत्र। कृतार्थम प्रति, कृतार्थ के प्रति क्या? नष्टम अपि, कृतार्थ के प्रति नष्ट होने के बावजूद अनष्टम दूसरे के प्रति, क्यों? तो अन्य साधारणत्वात्, वो अन्य पुरुषों के प्रति वही प्रकृति भोग देने वाली है, दूसरे और है नहीं हमारे पास। इसे हम मानेंगे जो कृतार्थ हो गया उसको भोग देना बंद कर देती है बाकी को भोग देती रही,
मैंने उसके प्रति अयोग्या हो गई, दृश्य योग्यता खत्म, और अन्यों के प्रति दृश्य योग्यता रहेगी उसमें। तत्र रज पुरुषेति तत्र वक्तव्यं किम इमौ अपाय अनपायो मुक्तो अमुक्तत्व लक्षण पुरुष विशेष प्रयुक्तौ किम प्रकृति रेव एवं जानाना तिरोदधाति कंचित प्रति आत्मानम इति। हम पूछते हैं उनसे, भाई बताओ ये जो आपने योग्यता का आना और जाना, योग्यता का होना और ना होना, रहना ना रहना, जो आपने बात कही है वह मुक्त अमुक्तत्व लक्षण पुरुष विशेष से प्रयुक्त है? मुक्त पुरुष प्रेरित होकर के योग्यता भाव, अमुक्त पुरुष प्रेरित होकर के वहां पर योग्यता आ जाती है, ये कहना चाहते हो? या खुद प्रकृति रेव एवं जानाना, प्रकृति ही क्या करती है? एवं जानाना, पुरुष अलग है प्रकृति अलग है, ये दोनों जड़ चेतन है, वास्तव कभी संबंध हुआ ही नहीं था, ऐसा जानने वाले के प्रति प्रकृति तिरोधन हो जाती है और न जानने वाले के प्रति संबंध भोग देती रहती है। वही कहते एवं जानाना तिरोधधाति कंचित प्रत्यात्मनम, किसी आत्मा के प्रति वह तिरोधन हो जाती है और किसी के प्रति तिरोधन ही होती है, ये कहना चाहते हो? तत्र नाद्यत्या आद्य पक्ष नहीं हो सकता, पुरुष प्रेरित तो नहीं हो सकता, पुरुष प्रयुक्त तो नहीं हो सकता, कि पुरुष में कोई मुक्तत्व मुक्तत्व कुछ है ही नहीं, अतिशय जो आपने अनाधे मान लिया उसको। वो कहते हैं अनाधेयति उत्तरस्तो जड़ प्रकृति अपास्य। अद्वितीय पक्ष में क्या है? जड़ में ये समझदारी कहाँ से आ गई? यदि जड़ है, जड़ में ये समझदारी कैसे आ गई? अरे ये पुरुष ने मेरे को पहचान लिया है, अब मैं इसलिए भोग नहीं दूंगा इसे, और ये पुरुषों ने मुझे भी पहचाना नहीं है, मुझे जानाना बोलो शब्द, एवं जानाना ऐसे जानने वाले के प्रति त्रोध धाती, ये कैसे समझ गई प्रकृति? अमुक ने मुझे पहचान लिया और अमुक ने मुझे पहचाना नहीं, जो पहचान लिया उसको भोग नहीं दूंगी, जो पहचाना नहीं है उसको भोग देती रहूंगी। यह निश्चय आत्म का निर्णय लेने की सामर्थ्य अचेतन जड़ प्रकृति में कैसे हो सकती है? इसे दोनों तरह से खंडन हो गया। एवं पराभिमतम मोक्षम निरस्य, पराभिमत मोक्ष निराश करके स्वसिद्धांत सिद्ध मोक्षम उपसंहार व्याजेना, स्वसिद्धांत सिद्ध मोक्ष के उपसंहार का बहाने से जो है दिखा रहे दर्शयती तस्माद इत्यादि ना, हमारा सिद्धांत तो यही है अतिशय निरतिशय आनंद स्वरूपात्मा है और उस आत्मा को अविद्या ने तिरोधान किया तो बंधन हुआ, अविद्या के द्वारा उस अविद्या को नष्ट करने पर तिरोधानता खत्म हो गया, यही मोक्ष है, ये वेदांत सिद्धांत है। तब पूर्व पक्ष जननु कस्य अविद्या किम ब्रह्मणो जीवानां वा, ये अविद्या किसकी है बताओ, किसके पास है? ब्रह्म का ही अविद्या, ये जीवों का है अविद्या। पूर्व पक्ष चलेगा यहाँ से, नाद्य सर्वज्ञ से तदनुपत्य है, ब्रह्म का तो हो नहीं सकता क्यों सर्वज्ञ है, और उसको जो अविद्या आवरण कर दे ये कैसे हो सकता है, उसे सर्वज्ञता ही नष्ट हो जाएगा, वो सब कुछ जान रहा है, मैंने अज्ञान को भी तो जान रहा है, अविद्या को भी जान रहा है, जब अविद्या को जान लिया वो उसको कैसे बंधन में डालेगा, नहीं डाल सकता। न द्वितीय हो, फिर जीवों के अंदर है विद्या कभी भी नहीं, तेषां परमार्थतः परस्माद् भेदे अद्वैत व्याख्यातात्। फिर हम भी पूछते हैं वो जीव ब्रह्म से भिन्न है क्या, जिसके पास अविद्या है क्या भिन्न है? और तुम्हारे मत पे जीव जो है ब्रह्म से पारमार्थिक दृष्टि से अभिन्न नहीं है, भिन्न है ही नहीं, जब अभिन्न है तो जब ब्रह्म में अविद्या नहीं हो सकती है, ब्रह्माभिन्न जीव में भी अविद्या नहीं हो सकती। परमार्थतः परस्माद् भेदे, यदि भेद मान लोगे तो अद्वैत व्याघात हो जाएगा, अभेद मान लोगे ये बंधन व्यवस्था नहीं बनेगी, अविद्या नहीं बनेगी वहां, परमार्थ तो भेद मान लोगे अद्वैत खत्म, जीव ब्रह्म भेद स्वीकार कर लिया द्वैत हो गया, और अद्वैत कहोगे अभेद है क्या? पूर्व दोष अनुसंगात, पूर्व दोष बने सर्वज्ञत्व हानि, सर्वज्ञत्व से अनुपत्य है, ये जीव परमार्थतः ब्रह्म से अभिन्न है, मैंने जीव भी क्या है सर्वज्ञ, वे अविद्या क्या करे? अविद्या कल्पित भेदत्वे च, अगर यदि कभी अविद्या कल्पित भेद मान लूंगा तो इतरेतर आश्रय आपाता, इतरेतर आश्रय दोष आ जाएगा आपके मत में, जीव ब्रह्म का भेद के लिए आपने अविद्या को कल्पना करनी पड़ी, जीव और ब्रह्म में भेद लाने के लिए अविद्या की कल्पना करनी पड़ी, और अविद्या ही क्या करती है, जीव ब्रह्म का भेद कल्पना करती है, भेद की कल्पना करती है,
इस भेद के लिए उसकी आवश्यकता, उसकी स्वरूप सिद्धि के लिए इसकी आवश्यकता। यदि जीव ब्रह्म भेद हो ही ना, अभी तक कल्पना क्यों करोगे आप? इसे अविद्या है तो जीव ब्रह्म में भेद है, और जीव ब्रह्म में भेद है तो अविद्या है, अन्योन्याश्रय दोष में। अविद्या अधीनो जीव विभागो जीवाश्रय च विद्या इति इतर से दोष। अविद्या के अधीन जीवों का विभाग है, और जीवों पर आश्रित होकर के अविद्या ही ब्रह्म और जीव में भेद पैदा करती है। अनुपत्ति अविद्या न दूषण चेत, कहते हैं ये अनुपत्ति को ये इतरेतर आश्रय दोष दे करके ये उपपन्न नहीं हो सकता। ये जो कह रहे हो ना, ये दोष नहीं है, माया में अनुपत्ति भूषणी है। अनुपत्ति अविद्या न दूषण, कि माया तो अघटित घटना पटीय से माया है, जो कभी हो ही नहीं, हो कर दिखावे, इसे अनुपत्ति वहां हमारे यहाँ दोष नहीं होती। अनुपत्ति बल्कि उल्टा माया का स्वरूप है, भूषण है, वो गुण है, वो दुर्घटन माया भूषण न तो दूषण। इष्ट सिद्धि अनुपत्य भावे मुक्तानाम ब्रह्मणश्च सा किम न स्यात्। यदि अनुपत्ति न होता मुक्तों का और ब्रह्म में क्या अंतर रह जाता, वह अविद्या क्या कर लेती, सा किम न स्यात्। ये सिद्धांति ने कहा उसके प्रति, सिद्धांत ने कहा अनुपत्तिरपि अविद्याया न दूसरे चेत, उस पर पूर्व पक्षी खंडन करते अनुपत्य भावे मुक्तानाम ब्रह्मणश्च सा किम न स्यात्। ये इष्ट सिद्धिकार के हिसाब से कह रहे हैं, ननु न स मुक्तानाम ब्रह्मणश्च भाति, और मुक्त और ब्रह्म में वो अविद्या भाषित ही नहीं होती है, ना भी कल्पिया कल्पिया भी नहीं है। क्यों? कल्प का भावात, क्यों कल्प का है नहीं कोई। मुक्त सर्वज्ञ और अविद्या आश्रित व्याघाता च, और मुक्त और सर्वज्ञ सभी भी अविद्या आश्रित कह देना और बड़ा व्याघात दोष हो जाएगा। जीवानंद तो न सा कल्पिया, और जीवन को कल्पक मान लो, जीव ही कल्पना कर रहे हैं। सा जीवानंद कल्पेति न अहम अज्ञ इति अनुभव सिद्धत्वात्, सभी के क्या है अहम अज्ञ अनुभव सिद्ध, ये किसी को विपरीत नहीं है। अविद्या कल्पित अहम, ऐसा है क्या किसी को, कोई कहता है अविद्या कल्पित मई जीव हूं, किसका अनुभव है? आम अज्ञ अनुभव अलग चीज है। ये वेदांति क्या एक देश एक वेदांत बोल रहा है आम अज्ञ तो अनुभव सिद्धत्व इति चेत न, पूर्व पक्ष से मत कहो, क्यों? अविद्या कल्पित अहम अज्ञ इति अनुभव अभाव, ऐसे किसका अनुभव नहीं होता। या अहम अज्ञ में जो अज्ञता का पीछे जो अज्ञान जो कारण है, आप जो अविद्या से भिन्न है, उसी को लेना देना नहीं। यही जो कह रहे मैं अज्ञानी हूँ, मैंने किसी विषय को लेकर कर रहा है, मैं अमुक विषय का ज्ञान नहीं है तो उस विषय का मैं अज्ञानी हूँ, या बहुत सारे विषयों को नहीं जानता है, अरे मैं तो अज्ञानी हूँ, मूढ़ हूँ कह रहा है वो, और विषय ज्ञान अभाव को लेकर कह रहा है वो। जो भेद कल्प का मूल अविद्या है ना, उस अविद्या को लेकर नहीं कह रहा है वह। अज्ञ शब्द अज्ञान विशिष्ट अज्ञ मैंने क्या है अज्ञान विशिष्ट, वह अज्ञान का अर्थ अविद्या नहीं ले सकते आप, क्योंकि वास्तव में क्या है, यदि अविद्या और अज्ञान इसे अलग करना पड़े, अज्ञान क्या है विषयों का ज्ञान का अभाव, उसको व्यक्ति कह रहे अहम अज्ञ, और अविद्या कल्पितो अहम अज्ञ, ये वास्तविक स्वरूप बनता है। यदि ऐसा अनुभव किसी को न होने से आपके अविद्या जीव में भी सिद्ध नहीं होता, ये पूर्व पक्ष कहना है। ननु अहम यदि प्रतीति कल्पितताम अविद्या आश्रयस्य बोधयति, अविद्या आश्रयस्य कल्पितताम अहम इति प्रतीति बोधयति, ऐसा अनुभव करो। अविद्या आश्रय करके ही कल्पितत्व को अहम इस प्रतीकत्व बोध करा रहा है, ऐसा भी नहीं कर सकते अहं कृते कल्पना मयत्वात्, कि अहंकार स्वयं कल्पनामय है भाई। अहंकार कैसा है? स्वयं कल्पनामय। अहं कृते कल्पनामयत्वात्, वो खुद ही कल्पनामय है, वो कैसे कल्पक हो जाएगा? अहंकार भी कल्पक नहीं हो सकता, कि खुद ही वो कल्पित वस्तु है, वो कल्पक कैसे बनेगा? कल्पित स्वयं कल्पक नहीं हो सकता, और स्वयं की कल्पना स्वयं कर लिया कैसे हो कहोगे? स्वयं के कंधे पर चढ़ के कोई दौड़ सकता है क्या? वैसी बात कर रहे हैं ये पूर्व पक्षी ने कहा।